आज हम लोग बर्ड्स शॉप पे जाने वाले और जाके हम लोग देखेंगे वहाँ पर कौन कौन सी चिड़िया है। तो हम लोग जाएंगे, उसको पूरा कवर करेंगे। तो चलो चलते हैं, देखते हैं। तो भाई मैं कमाल की चीज़ दिखा रहा हूँ, देखो आप लोग ये चिड़िया को देख सकते हो आप लोग, क्या खूबसूरत दिखे। और दूसरी चीज़ दिखाओगे, देखो ऊपर चूजा है, चूजा। और ये बजी लाल पाउडर मत ना। ये सबसे खूबसूरत चीज़ है कबूतर। इसको देखो कैसे उजाड़ बैठे। मच्छी नहीं चाहिए अंदर, इसको सिर्फ पत्ता चाहिए। वो नहीं ना कलर वाला ऐसे नहीं, वो जो चपटे रहते हैं ना, वो अदर मिलेगा अदर।